ये देखिए फ्रेंड्स, मेरे हस्बैंड को बहुत ज़्यादा खांसी हो रही है, जिसके लिए मैं उनके लिए घर पे ही एक दवाई तैयार कर रही हूँ। ये बनती है अपने घर के गरम मसालों से। ये जो जिसको अपन दौड़ा बोलते हैं, यानी बड़ी इलायची काली वाली, वो मैंने 6 से 7 बड़ी इलायची ली हैं, उनके दाने निकाल लिए मैंने ये। और ये 2 लौंग ली हैं मैंने छोटी छोटी, और इनको तवे पे धीमी आंच पे अच्छे से रोस्ट कर लेना है। रोस्ट करके बढ़िया तरीके से इसको एकदम क्रिस्पी हो जाए, फिर इसको अपन बारीक पाउडर कर लेंगे इसका। और जब भी खांसी हो, कितने भी सालों पुराना खांसी जुकाम हो, गर्म पानी से शहद के साथ 1-1 चम्मच सुबह शाम ले लीजिए। बिल्कुल आपके गले से कफ खांसी गायब हो जाएगी। और ये 100% मतलब घर का घरेलू नुस्खा है ये। बिल्कुल आपके गले से कफ दूर हो जाएगा। मेरे कहने पे एक बार आप ज़रूर इसको अपने घर में आजमा के देखें, किसी को जब भी खांसी हो तब। बस कुछ नहीं करना है, बड़ी इलायची लेनी है 6 से 7, और 2 लौंग लेनी है, उनको अच्छे से भून के पाउडर बना लेना है। पाउडर बना के 1-1 चुटकी चम्मच में, ये ऐसी चम्मच में 1-1 चुटकी ये पाउडर डाल के शहद के साथ ले लेना है। गर्म पानी पी लेना है, ठंडी चीज़ें नहीं खानी है। बिल्कुल आपका गला सही हो जाएगा। मैं आपको दिखाती हूँ इसका पाउडर बना के। ये देखिए, ये मैंने भून के इसको अच्छे से ठंडा कर लिया है, और अब मैं इसको ये हमदस्ते में कूट लूँगी अच्छे तरीके से। देखिए आप, बिल्कुल इसका मैं बारीक पाउडर बना लूँगी। बस कुछ नहीं, भूनने के बाद में तो बहुत ज़्यादा वो हो जाता है, तो इतनी देर नहीं लगती है। देखिए अपने घर में ही दवाई तैयार हो जाती है। और ये देसी शहद है। ये देसी शहद है ये, जिसको भी इसके साथ में मैं इनको खिलाने वाली हूँ। और इसका रिजल्ट आपको 100% मिलता है। आप सुबह 1 चम्मच लोगे, आपको दोपहर तक ही 1 चम्मच में आराम मिल जाएगा। आप सुबह शाम लोगे तो बिल्कुल जड़ से आपका गला साफ हो जाएगा, बिल्कुल भी कफ नहीं रहेगा उसमें। ये देखिए, ये उसका पाउडर हो गया है। ये देखिए एकदम इसका बारीक पाउडर मैंने कर लिया है, और मैं इसको निकाल लूँगी। देखिए देखिए आप, इसका मैंने बारीक पाउडर कर लिया है। कुछ नहीं, बस इतना सा ही इसको ये लेना है, और इसमें थोड़ा सा शहद डालना है, और गर्म पानी के साथ में इसको लीजिए, आपको बिल्कुल आराम पड़ जाएगा। अभी देखिए, मैं आपको बना के भी दिखाती हूँ। लाइट बंद हो गई। चलो, थोड़ा जम गया सर्दी के कारण शायद, क्योंकि हमारे तो सर्दी अभी आज बहुत है। देखिए आप, बंद करिए, दोबारा चालू करो, इतना सीन काट देगा। ये देखिए, मैं आपको इसमें से इतना सा ये ले लिया आपने। अब आप इसको ऐसे मिक्स कर लीजिए, और ये खाने में भी बहुत टेस्टी लगता है, क्योंकि भुनी हुई ये जो बड़ी इलायची है, ये खाने में बहुत स्वाद लगती है इसके साथ में शहद के साथ। देखिए, ये बन के तैयार है, और अभी मैं इनको खिलाती हूँ।